नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है यूट्यूब पे। आज बात करेंगे हम सोहजन के बारे में। सुजीना भी बोलते हैं। सोहजन का पौधा के गुणकारी, उसके गुण के बारे में जानेंगे दोस्तों। सोहजन का पौधा के सोहजन में लंबे लंबे फल होते हैं और उसमें उसकी सब्जी भी बनती है और बहुत ताकतवर भी होता है। उसकी सब्जी या उसका सहजन का, सुजीना का अगर जूस निकाला जाए और जूस निकाल के पिया जाए तो घुटनों का दर्द उससे ठीक हो जाता है, काफ़ी आराम मिलता है। और सब्जी भी बनता है, सब्जी भी बहुत अच्छा होता है और ताकतवर भी होता है। तो दोस्तों, सोहजन के ये तो हो गया सब्जी की बात। गुणकारी, इसका गुण के बारे में बात करते हैं, इसके औषधीय प्रयोग के बारे में बात करते हैं। सोहजन का प्रयोग होता है किन बीमारियों में? होता है फलेरिया में। फलेरिया एक पैर फैल जाता है, मोटा हो जाता है, उसको फलेरिया बोलते हैं। हाथी पैर भी बोलते हैं। हाथी के पैर की तरह मोटा हो जाता है तो उसको फलेरिया बोलते हैं, हाथी पैर बोलते हैं। तो इसका जो छाल है, इसकी जड़ की छाल उस फलेरिया रूपी जो हाथी पैर है उसमें काम आता है। उसको कैसे करें ये कि सोहजन का जड़ का छाल लाएं और उसको कूच काच के थोड़ा गरम करें तेल में, और जहाँ पे मतलब हाथी पैर का सूजन है, फलेरिया रूपी जो बीमारी है, उसमें तेल लगाए पैरों के ऊपर और इस सोहजन के छाल को उस पे लगाएं और लगा के अकौन का, मदार का पत्ता ला के गरम करके सेक के और उस पे लगा के और बांध दें कपड़े से या कोई गरम पट्टी से उसके ऊपर बांध दें। और बांधने के बाद में उससे काफ़ी आराम और ठीक हो जाता है। उससे 4 से 5 दिन करने पर, ऐसा करने से वो फलेरिया और हाथी पैर वाला बीमारी ठीक हो जाता है। तो और एक पट्टे में, जांग के पट्टे में एक दाना सा होता है, मसूर की दाल की तरह दाने उग जाते हैं। तो वहाँ पे चिरचिरी का पत्ते का रस लगा के थोड़ा मस लें तो जल्दी से जल्दी ये हाथी पैर रूपी, फलेरिया रूपी बीमारी ठीक हो जाता है। पर सोहजन का फूलों का भी प्रयोग है, फूलों का और प्रयोग है। फूलों का ये है कि भाई जिसके गले से कई बारी खांसते खांसते खून आने लगता है या मसूरों में तकलीफ़ रहती है, मसूरों से खून आता है या खांसी के जरिए खून आता है, तो इन सोहजन का जो फूल है, इस सुजीना का जो फूल है, इसका प्रयोग करें। इसके पकौड़े बना के खाएं या इसकी फूल को चटनी बना के खाएं या सब्जी बना के खाएं। जैसा मतलब आप खा सकते हैं इसको खाएं। इसको खाने से खांसते खांसते जो गले से खून आता है वो ठीक हो जाता है। दोस्तों, ये सोहजन का बड़ा प्रयोग है, बहुत ताकतवर चीज़ है। इसके पत्ते भी बड़ा गुणवान होते हैं। पत्ते को भी खाने से शरीर की सभी प्रकार की बीमारियां दूर होती रहती है। बहुत अच्छा, मतलब ये गुणकारी पौधा है। नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में इतनी जानकारी।